आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद ब्रेड निकलेगा या साबुन? जिनको लगता है इसके अंदर ब्रेड निकलेगा, वो लोग लाइक करके कमेंट में बी लिखें, और जिसको लगता है इसके अंदर साबुन है, वो सब्सक्राइब करके कमेंट में एस लिखें। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है, लेकिन देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। ये तो ब्रेड निकला, जिसका जवाब सही था कमेंट कीजिए।